जब आप घुटने मोड़ते हो तो आवाज़ आती है, तो क्या ये डेंजरस है? मोस्ट ऑफ द टाइम ये बिल्कुल नॉर्मल है। ये सिर्फ जॉइंट्स के अंदर गैस बबल्स के कारण होता है। लेकिन अगर आवाज़ के साथ दर्द, सूजन और नी लॉक भी हो रहा है, तो ये आर्थराइटिस और मेनिस्कस प्रॉब्लम के सिग्नल हो सकते हैं। तो सिंपल है, सिर्फ आवाज़ आए तो नॉर्मल है, और अगर आवाज़ के साथ दर्द भी हो रहा है तो ऑर्थोपेडिक को कंसल्ट करें। अपने जॉइंट्स का ख्याल रखिए और सिंपल हेल्थ टिप्स के लिए चैनल को फॉलो कीजिए।